यो एक मिनट, एक प्रॉब्लम हो गई। कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है अभी। यो यो यो, और तुम सोच रहे हो कि मेरी हीरो ब्रांड स्किन कहाँ गई? वो मैं मजाक कर रहा हूँ, मेरी हीरो ब्रांड स्किन चली गई है। हा हा हा। और पंकिन मतलब वो क्या है? अभी मजा आएगा ना बिड़ू। चलो जल्दी से अभी इस विलेज को डिस्ट्रॉय कर अपनी खतरनाक चीज से। और आप लोग बोल रहे हो कौन सी चीज से? इस मॉड का नाम है, कौन सा मॉड है ये? देखने को देखो तो ये मॉड ये बोला देखो, अदर ट्राइडेंट, ये इस मॉड का ये नाम है। और ये मॉड तुम्हें सिर्फ और सिर्फ एडवांस फॉर माइनक्राफ्ट में मिलेगा। और मेरा विलेज कहाँ गया? वो रहा है। और तुम्हें उसका ट्राइडेंट कैसे मिला? तो तुम्हें एक नॉर्मल ट्राइडेंट लेना, फिर देखना ट्राइडेंट ट्राइडेंट। और जब तुम उसको लोगे, देखा कुन के देखो, जब तुम यहाँ पर ना हैंड तुम्हारे पास, तो तुम्हारे पास बस लुक देखो नाइट विजन अल्ट्रा। लेकिन तुम ये लोगे तो तुम्हारे पास अल्ट्रा आ जाएगा। और हमारी अल्ट्रा स्पीड है, देखो फ्लैश को छोड़ दूंगा। जंप भी अल्ट्रा हाई है, कोई नहीं मार सकता। और ये ट्राइडेंट लाइटनिंग भी फेंकता है। और मैंने इस पिकी को एक विच बना दिया। वो एक खतरनाक ट्राइडेंट है। कोई मुझसे लड़ेगा? चेस सारी लूट दे दो, वरना मैं लूट को ही जला दूंगा। ये क्या है? बस ये हटा उसको। मुझे इतना गुस्सा आ रहा कि उन्होंने मुझे ट्रोल किया। इनको लगा ये जल्दी से कोई इसको लूटना आएगा। चलो चेस्ट में ये डाल देता हूँ, फिर किसी को लेगा ही नहीं। लेकिन उनको ये नहीं पता था कि तक्की द प्रो प्लेयर इस सर्वर में आ चुका है। और ये एक्चुअली कोई सर्वर नहीं है। और अभी मैं इसको जला डालूंगा लाइटिंग से। मुझे गुस्सा आ रहा है। ये ले, कुछ नहीं हुआ। मेरे पास एक स्पेशल टेक्निक है जो बहुत ज्यादा पावरफुल है। हम इसको हाउस पर ट्राई करेंगे, इस विलेजर के हाउस पर, टॉप पर इसके। चलो तो मैं बहुत सारे टाइटल खाऊंगा, वो एक ही जगह पर है। और फिर उस ब्लॉक को तोड़ूंगा। ओए भाई, इतनी बड़ी लाइटनिंग गिर गई। फ्रेंड्स ये तो कुछ ज्यादा यूं है। और हमें जंगल भी मिल चुका है, तो शायद हमें जंगल टेंपल भी मिल पाए। पहले हम जंगल टेंपल को फाइंड आउट करेंगे, फिर देखेंगे को डिस्ट्रॉय करना। चलो। और मैंने सुना है माइनक्राफ्ट में पांडा भी आया है। मुझे नहीं पता था माइनक्राफ्ट में पांडा होता है। मुझे
उस तरफ है ब्रिज, मिल गया। लेकिन एक खास बात नहीं है क्योंकि मैं इस वीडियो को पूरा डिस्ट्रॉय नहीं करूँगा, क्योंकि अभी मुझे किसी के घर जाना है और आपके एग्ज़ाम्स आने वाले होंगे, मेरे भी आने वाले हैं। तो अपने एग्ज़ाम्स में अच्छा करना, लेकिन पहले इस आयरन गोलम को चलाना तो बनता है। इतने दिनों के बाद एक ये आया है तो मैं इसको तंग ना करूँ, हो ही नहीं सकता। और ये हट, और लास्ट वाला ये ले, ये ले, और ये लो, ये भी लो, या चलो। ओए लाइटनिंग गिरी, लाइटनिंग गिरी। विलेजर सो रहा है क्या अंदर? सो रहा है। एक विलेजर अंदर सो रहा था, या फिर एनिमल्स भी होंगे जिनको मैंने मार दिया है। पिकीस, पिकी बंग बंग बंग। ओए पिगी को फायर लग गई। ओके, ऊपर का बिट्स में तो कुछ नहीं हुआ। रुको, जब मैं ट्राइडेंट नम फेंकता हूँ तो ऊपर भी कुछ होता है क्या? हाँ, ऊपर भी जब कुछ होता है तो वहाँ पर कुछ नहीं, क्यों नहीं होता? इस बार मैं शीशे पर मारूंगा, शीशे पे तो कुछ हुआ। रुको जरा, मेरे पास एक ट्रिक भी है। जल्दी से आयरन ब्लॉक एक, चलो हो गया काम। जैसे मैंने आपको बताया था, मेरे पास एक ट्रिक है जिससे खतरनाक बिजली आ सकती है, और वो बहुत खतरनाक बिजली होती है। मैं आपको दिखाऊंगा वो कौन सी, कैसी खतरनाक बिजली होती है। और आप इसको लाइक और शेयर करना, उनकी ये टेक्निक बहुत ज़्यादा रेयरलेस है। और अभी यहाँ पर मैं एक सिंपल से एक पिलेजर स्पॉन करता हूँ। पिलेजर स्पॉन, पिलेजर। हाथ बाहर निकल सकता है, मुझे ना मानना, मारेगा। ये ले। ओ बॉय! तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, और हाँ, बेल आइकन भी तुम्हारा मत भूलना। बाय बाय। पानी